बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज सृष्टि है बात्या सृष्टि होती बात्या सेन्यार एठी कर लैंडफॉल हठात ओडिशा रे पड़ी पारे प्रभाव तेज जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करहाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज सृष्टि है बात्या सेन्यार मालाका समुद्र संधि पार्श्ववर्ती उत्तर पूर्व में बात्या सेन्यार सृष्टि होइछे। आज इंडोनेशिया उपकूल को राति सुधा अतिक्रम करने संभव रही है। बात्या इंडोनेशियार कुथ मकमुर ठारू पूर्व में 100 किलोमीटर दूर रही बेले मलेशिया ठारू 600 किलोमीटर दूर रही है। तेज भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी पूर्वानुमान अनुଯାयी मालेशिया निकटवर्ती मालाका प्रणाली एवं बंगोपसागर सृष्टि होता एक निम्नचाप क्षेत्र मंगलवार दिन घनीभूत हो डिप्रेसन रे परिणत होइछे। आईएमडी पूर्वानुमान करिछि जे एही पाणीपाग प्रणाली आज राति सुधा घूर्णिझड़ रे परिणत हो पारे। तेणु तमिलनाडु पुडुचेरी आंध्र प्रदेश और केरल पर झड़ और वर्षा सतर्कता जारी कर जाइछे। भारतीय पाणीपाग विभाग कहिछि जे मालाका प्रणाली उपरे सृष्टि होइतवा लघुचाप आज बंगोपसागर घूर्णिझड़ रे परिणत होइछे। घूर्णिझड़ सेन्यार आज राति सुधा इंडोनेशिया उपकूल में स्थलभाग छुई पारे। तेज यह बात्यार सीधासलख प्रभाव ओडिशा पर रहिब नाही बोली भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती सूचना देइछन्ते। किछि स्थान में पाग मेघुआ रहिब, शीतर प्रभाव सामान्य रहिब। तेज आज 2 ରୁ 3 डिग्री तापमात्रा कमिब, राज्य में शीत अनुभूत हेब। आसंता 7 दिन पर्यंत राज्य को वर्षा भय नाही बोली पाणीपाग केन्द्र निर्देशिका कहिछन्ते। सेपटे बात्या सेन्यार प्रभाव 4 राज्य में स्कूल कॉलेज छुट्टी सृष्टि होइछि बात्या सेन्यार। भारतीय पाणीपाग विभाग अनुଯାयी बंगोपसागर सृष्टि होइछि बात्या सेन्यार। मालाका समुद्र संधि पार्श्ववर्ती उत्तर पूर्व में बात्या सृष्टि होइछि। तीव्र अवपात घनीभूत होई बात्यारे परिणत होइछि। आज राति सुधा इंडोनेशिया उपकूल को अतिक्रमण करने संभावना रही है। तेज आसंता 48 घंटा समुद्र तट में पिटी हेब बात्या। प्रबल वर्षा नहीं 4 राज्य को अलर्ट होइछि। स्कूल कॉलेज छुट्टी घोषणा मध्य करिसेंति सरकार। आईएमडी एक्स रे सूचना देइछन्ति मालाका समुद्र संधि गभीर अवपात 6 घंटा मध्य प्राय पश्चिम दिग को 10 किलोमीटर बेगर गति करी घूर्णिझड़ सेन्यार रे परिणत होइछे। आज राति सुधा इंडोनेशिया रे स्थलभाग छुईवा संभावना रही। तेज इंडोनेशिया ठारू पूर्व में 100 किलोमीटर दूर रही सेन्यार। मलेशिया ठारू 600 किलोमीटर दूर रही। यह क्रमे पश्चिम दक्षिण पश्चिम दिगरे गति करिब। उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी वेलमार्क लो प्रेसर रे परिणत हेब। तेज यार प्रभाव में 4 राज्य में प्रबल वर्षार संभावना रही बेले तमिलनाडु पुडुचेरी आंध्र प्रदेश और केरल पर प्रबल वर्षा अलर्ट होइछे। वर्तमान मालाका प्रणाली उपरे गभीर डिप्रेसन रही। तेज बात्या सेन्यार सृष्टि हेबा परे पवन बेग घंटाप्रति 60 ରୁ 100 किलोमीटर रहिबो। एही प्रणाली पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिवार संभावना रही। 29 और 30 रे तमिलनाडु किंबा आंध्र प्रदेश उपकूल अतिक्रमण करने 2टी रास्ता सूचाଉଛି। आज अधिकांश स्थान में हल्का मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही। तेज 28 और 29 मध्य वर्षा परिमाण धीरे धीरे बढ़िब। तमिलनाडु और पुडुचेरी स्कूल कॉलेज बंद रही। छात्र छात्री को सुरक्षा सुनिश्चित करने जिला प्रशासन सतर्कता अवलंबन करते। बात्या प्रस्तुत अच्छा राज्य सरकार एने सूचना रही।